अलम नशरह लक सदरक, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हमने तुम्हारा सीना खोल नहीं दिया? बेशक खोल दिया। व वदअना अन्क विज़रक, और तुम पर से बोझ भी उतार दिया, अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक, जिसने तुम्हारी पीठ तोड़ रखी थी। व रफ़अना लक ज़िक्रक, और तुम्हारा जिक्र बुलंद किया। फ़इन्न मअल उसरि युस्रा, हाँ हाँ, मुश्किल के साथ आसानी भी है। इन्न मअल उसरि युस्रा, और बेशक मुश्किल के साथ आसानी भी है। फ़इज़ा फ़रग़्त फ़ंसब, तो जब फारिग हुआ करो तो इबादत में मेहनत किया करो। व इला रब्बिक फ़रग़ब, और अपने परवरदिगार की तरफ मुतवज्जे हो जाया करो।